ये देखो, ये ऊपर चढ़ के क्यों बैठे हो फिर? ऊपर क्योंकि मामा पार्टी नहीं समझी है कि मैं तो ऊपर चढ़ के समझाओगे? अच्छा भाई साहब को देख लो, एक मिनट, भाई साहब को देख लो, ऊपर चढ़ के डाइनिंग टेबल के कहता है मम्मा समझ नहीं रहे इसलिए ऊपर चढ़ के समझा। देखना कैसे बैठा है। देखो मैंने बोला था ना कि मैंने नहीं करा। और सबको बता दूं, रुको, सबको बता दूं कि ये, किया है। अरे रुको, सबको बता दूं ये लड़ाई किस बात पे हो रही है कि कराटे कौन मारता है कौन नहीं मारता है। मैं इस लड़ाई को खत्म कर देता हूँ। सब कराटे मारते हैं, पापा राइट, सब मारते हैं, हम सब कराटे मारते हैं। कबीर छोटे छोटे कराटे मारते, मम्मी बड़े बड़े मारती है। हमने सबने कराटे मारे हैं। दोनों नहीं मारी ना, दोनों बोल रहे आप खिलाते मारी, आप करो। मम्मा लेट सोते हैं, मम्मा लेट सोते हैं ना, उससे पहले आप कराटे मार चुके होते हो। जब मम्मा नहीं मैंने नहीं मारे। ठीक है चल, आज मम्मा ओके फाइन, नहीं आपसे ही करें। ठीक है, ओके ओके, मम्मा लूज, कबीर विन। ओके चलो। हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल और वेलकम बैक टू एक और नए दिन के साथ नए व्लॉग में। कैसे हैं आप लोग? पीछे आपको आलू उबले हुए दिखाई दे रहे होंगे तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज नाश्ते में बनने जा रहे हैं आलू प्याज के पराठे। एक बहुत ही बढ़िया आर्ग्यूमेंट हमारी खराटों की सुनी ली होगी आपने। तो उसके बाद जी हमने उनको दिए हैं आलू के पराठे, तो वो खा रहे हैं आलू के पराठे। यार मेरा नाश्ता आज बहुत जल्दी निपट जाता है। कब विक्रांत नहाने ही जा रहे थे तभी उनकी ऑफिस की कॉल आ गई। वो पिछले 1 घंटे से ऑफिस की कॉल में बैठे हुए हैं, तो मे भी शायद फ्री होने वाले हैं। देन फिर मुझे जाना है इंडियन स्टोर सामान लेने के लिए। तो बहुत सारे काम है आज के दिन में भी। और बाहर अच्छी खासी धूप निकल गई थी, लेकिन फिर से पूरा बादल बादल हो गया। देखो वो थैंक गॉड वो फ्री हो गए हैं। पता नहीं बारिश हो रही है नहीं हो रही है। नहीं हो बारिश तो नहीं हो रही है, बट गीला गीला हो गया। अच्छा खासा निकल गया था सूरज, पता नहीं क्या हो गया, फिर से चले गए। बहुत ठंड हो रही है यार। कितना टेम्परेचर है? 0 डिग्री ठंडी। सो जी फाइनली विक्रांत हो गए हैं फ्री, वो जा रहे हैं नहाने के लिए। मैं फटाफट से बना देती हूँ यहाँ पे पराठे। सो जी फिर से हम चले इंडियन स्टोर। ये मूव का स्प्रे है, ये जब मैं गिर गई थी तो वो लेकर आई थी प्रियंका, तो उसका रह गया था, उसको देना है। तो हम लोग जा रहे हैं। ये क्या लगा हुआ है? ओए ये क्या निकला हुआ है? ओहो कबीर का, देखो ज्यादा भयंकर ठंड है, लेकिन उसके बावजूद भी हमारा जज्बा कम नहीं है। इतने सारे सामान के साथ हम जा रहे हैं घर, और आज हम जाएंगे एक बहुत ही बढ़िया डिनर पार्टी पे, जो मेरा कैमरामैन बना हुआ है उसके घर में। ये भी मेहनत है यहाँ पे, ट्रॉली खींचना। पापा गिर मत जियो भाई। आ जाओ। हो गया सक्सेसफुल। बस हरी चटनी की कमी रहेगी, वरना वो रेडी वाले होते हैं ना उबले हुए अंडे, वैसे बन जाते पूरे मस्त। प्याज तो काट दिया है, हम नमक डाल के खाते हैं। तो बट हम लोग हो गए हैं तैयार। हम लोग जा रहे हैं प्रियंका के यहाँ पर। उसने रखा है आज हमारा और प्रीति का डिनर, क्योंकि प्रीति के पेरेंट्स जा रहे हैं वापस इंडिया। जैसे कि आपने वीडियोस में देखा होगा कि प्रीति के पेरेंट्स आए हुए थे, तो वो लोग कल जा रहे हैं। तो जस्ट एक छोटी सी गेट टुगेदर प्रियंका ने रखी अपने घर में, तो हम सब लोग हैं रेडी। ये रहे विक्रांत और वो रहा कबीर। कहाँ है कबीर? हाँ वो रहा कबीर। तो चलते हैं नीचे। वहाँ घर से निकलो, हमारे तो कॉलोनी में सब कुछ घर आके दे जाता है, ऑर्डर करो। हाँ जी, ये वहाँ पे ये एक बहुत बड़ी राहत है। आजकल तो हर चीज आप सुई से लेकर जहाज तक वहाँ पे ऑर्डर करो, घर पे आ जाता है। यहाँ पे ये बड़ा प्रॉब्लम है कि इजी नहीं है, आपको जाना ही पड़ता है। ये देखो, ये भैया ने बना के दिया है मॉकटेल। ये देसी जलजीरा, 1 मिनट मॉकटेल है ये। जलजीरा वाला फ्लेवर। बेटा क्या चाहिए तेरे को? अब इधर ऐसा ही है, बना सकता हूँ, बन जाएगा। एक सेकंड देना। क्या बनाना है? बन गया। अब ये 1 मिनट मॉकटेल नहीं रहा, अब ये 1.5 मिनट मॉकटेल हो गया है, क्योंकि आधा मिनट और लग रहा है। कबीर चलो आंटी ध्यान से जाना है ना, ध्यान से जाना। और मैसेज करते रहना। मम्मी सबको फॉलो करिए। बाय बेटा। सो जी हम लोग आ गए घर और टाइम हो रहा है, यहाँ दिख रहा होगा 12:12।
तो घर आ गए हैं, विक्रांत लगा रहे हैं डिश वॉशर के बर्तन, ज्यादातर वही लगाते हैं बट वीडियो में कभी आ नहीं पाते, बट आज आ रहे हैं देखो। डिश वॉशर खाली करने की ड्यूटी मेरी है, लगाने की इनकी है। तो हम लोग आ गए हैं घर, और एक ये देखो सोया कोई नहीं है, बातों में इतना टाइम लग गया। तो बस अंकल आंटी की कल है फ्लाइट, तो आई विश उनकी जो जर्नी है वो बहुत ही अच्छी रहे और उन्होंने बहुत अच्छा समय निकाला हो हमारे साथ यहाँ पे। और आंटी की तरफ से मुझे एक ये गिफ्ट भी मिला है जो है बॉडी शॉप का कुछ है, मैंने खोल के नहीं देखा बट मैं खोल के देखूंगी। तो उसके लिए थैंक यू प्रीति एंड थैंक यू आंटी। और प्रियंका ने बहुत ही अच्छा खाना बनाया था, बड़ा ही, मैंने तो रज के खाया और इतनी सारी बातचीत करी हमने, है ना, बहुत बातें करी हमने, बहुत बातें। और अभी भी अगर हम आधा एक घंटा बैठते ना तो हम अभी भी और बातें कर सकते थे, मतलब प्रियंका में और मुझ में तो इतनी एनर्जी थी। तो बट नहीं, अब हम लोग घर आ गए और पता नहीं मैंने जाने से पहले दिखाया था नहीं दिखाया। तो अभी भी पता है यार, मेरा ये सामान यहाँ पे ही पड़ा है जो मैं इंडियन स्टोर से लेकर आई थी। कुछ सामान मैंने फ्रिज का रख दिया था, कुछ मेरा पड़ा है। तो हम लोग यहाँ पे TRS के चीजें यूज करते हैं, जैसे TRS की अजवाइन है एंड देन जीरा एंड धनिया पाउडर। तो मतलब काफी अच्छा सामान होता है यहाँ पे TRS का। तो मुझे ये सब भी चीजें रखनी है जगह पर। और बस अब करते हैं इस ब्लॉग को हम लोग यहीं पे एंड। आज के लिए गुड नाइट करते हैं, तो बाय कर दीजिए। बाय। तो अगर आपको ये ब्लॉग देखना, मैं देखो अगर मैं अपनी हाइट पे कर रही हूँ तो वो कट जा रहे हैं, इसलिए मैं ज्यादातर फोन इनको पकड़ाती हूँ। आप पकड़ो। हाँ, अब मैं आ रही हूँ ना प्रॉपर, ठीक है। तो जी करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा है, आपको पता है क्या करना है, आपको करना है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड कमेंट। गुड नाइट, कल मिलेंगे, बाय। कहाँ है? अच्छा कहाँ है? Carry us like wind.